हेलो दोस्तों, ये तोशिबा का हमारा वीआरएफ का बोर्ड आया है, इन्वर्टर कार्ड आया है। इसमें फ़ॉल्ट आ रहा है कि इसमें कंप्रेसर नहीं चल रहा है और एरर आ रहा है। ठीक है, इसमें कम्युनिकेशन सेक्शन का एरर है। तो हम वही सेक्शन आज इसका रिपेयर करेंगे। ऐसा एक पहले बोर्ड था जिसमें एमसीयू एज ए डेड था, उसका रिप्लेस करके हमने दे दिया था। वो बोर्ड हमारा डन हो चुका था। अब हम इस बोर्ड को रिपेयर करेंगे और रिपेयर करने के बाद चेक भी करेंगे। कैसे इसे चेक करना है वो मैं आपको बताऊँगा। ठीक है फ्रेंड, अगर आप भी अपने बोर्ड रिपेयरिंग करवाना चाहते हैं तो स्क्रीन पे जो आपको नंबर दिखाई दे रहा है, आप मुझे कॉल करके बात कर सकते हैं।